अरे वाह, अब ठीक है। अब जल्दी से टेप चिपका लेती हूँ। अरे यार, ये आंटी क्या कर रही है? अरे आंटी, आप ये क्या कर रही हो? बेटा, इसको चिपका रही है, देखो चिपक भी गया। अरे आंटी, लकड़ी ऐसे नहीं चिपकती है, ये देखो। बेटा, अब तो मैं गई। आंटी, आप मेरी माँ जैसी हो, आप बिल्कुल चिंता मत करो, मैं कुछ करता हूँ। अब मेरे को अंकल के आने से पहले जल्दी जल्दी बनाना होगा, वरना उन अंकल ने देख लिया तो उन आंटी को बहुत मारेंगे। क्योंकि दोस्तों, आंटी भोली टाइप की है और वो अंकल उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, इसलिए वो हमेशा उनको गलती पे मारते रहते हैं। अरे तू तो वही पागल है ना जो इतनी मेहनत करता है दूसरों के लिए, तब भी कोई तेरी वीडियो लाइक नहीं करता है। अरे नहीं भाई, ये लोग मेहनत करने वाले को जरूर लाइक करते हैं। प्लीज दोस्तों, कर दो। ये लो, आंटी बन गया।